वादी कश्मीर के अंदर मौसमी सूरत हाल को लेकर मौसम ने बदल लिया अपना रुख। कई जगहों पर जोरदार बारिशें हुई और कई इलाकों में तालाबारी भी हुई। इसी बीच शहर श्रीनगर के डल झील में भी कई शुकारा तेज हवाओं के बीच डूबे और इनमें सवार लोगों ने डल झील में कूदकर भी अपने जाने बचाई, मगर फिर भी हवाई तूफान न रुका। इसी बीच जम्मू कश्मीर पुलिस, SDRF और बाकी जो अहलकार वहां पे मौजूद थे, उन्होंने कार्रवाई जो है वो अमल में लाई और वहां पे रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया।